हेलो एवरीवन, आज कॉजेज ऑफ हार्ट साउंड देखेंगे। हार्ट साउंड फर्स्ट होता है जब एवी वॉल क्लोज होती है, उसके बाद आइसोवोल्यूमेट्रिक वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होता है। ठीक है, तो क्लोजर की वजह से फर्स्ट हार्ट साउंड आता है, लब बोलते हैं इसको। हार्ट साउंड सेकंड जो होता है, सेमिलुनर वॉल क्लोज होती है जब रिलैक्सेशन स्टार्ट होता है उसके बाद। ओके, थर्ड हार्ट साउंड होता है एवी वॉल ओपन होती है और सडन गश ऑफ ब्लड जब एंटर करता है वेंट्रिकल में, तो थर्ड हार्ट साउंड होता है, नॉर्मली ऑडिबल नहीं होता। हार्ट साउंड फोर्थ होता है एट्रियल सिस्टोल की वजह से। ठीक है, तो ये चार हार्ट साउंड हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड जो है वो आर वेव से कोइंसाइड करता है, सेकंड जो है वो एंड ऑफ टी वेव से कोइंसाइड करता है। ठीक है, थर्ड जो है जब हमारा एवी वॉल ओपन हो जाएगी और फिलिंग स्टार्ट होएगी, और जो फोर्थ है वो एट्रियल सिस्टोल से कोइंसाइड करेगा, ना कि एट्रियल डीपोलराइजेशन से। तो ईसीजी से नहीं, एट्रियल सिस्टोल से कोइंसाइड करेगा ये। ओके, तो ये था चार टाइप के हार्ट साउंड। नॉर्मली हमें सुनते हैं हार्ट साउंड फर्स्ट एंड सेकंड, लब एंड डब हार्ट साउंड। थैंक यू सो मच।